Good morning, student. We will discuss about the first part of the NCERT chemistry. In this part, the solution is first chapter according to the board, but second chapter according to the book. In this chapter, we will discuss about the solution chapter. Solution is a mixture in which number of components may be mixed with each other. It means that combination of two or more than two pure substance is known as mixture. These mixture are two types. It means that homogeneous mixture and heterogeneous mixture. Homogeneous mixture is depend upon the mixture that completely mix, and heterogeneous mixture that does not completely mix with each other. So homogeneous mixture, the mixture in which the size of particle of solute and solvent are approximately same. Example, salt plus water, acid plus water, alcohol plus water, etc. You know that जब हम salt और water को एक साथ mix कर देते हैं तो देखते हैं उसमें भी कोई भी particle दिखाई नहीं पड़ता. It means that are completely mixed, that are the transparent. Alcohol and water. Alcohol is a colorless liquid. When it is mixed with water, that completely mix and does not show any particle among them. It means that that are the transparent solution. Heterogeneous mixture, the mixture in which the size of the particle of solute and solvent are different from each other. It means that the size of the solute and solvent. Solute means जो component हम किसी भी liquid में dissolve करते हैं. It means that solvent. तो जो solvent होगा that is greater in amount and solute is lesser in amount. Example, milk plus water. That are the collider solution. You can see मिल्क एंड वाटर का जो सॉल्यूशन बनता है वो मिल्की होता है. मिल्की मींस दैट आर नॉट ट्रांसपेरेंट. सैंड प्लस वाटर दैट इज आल्सो नोन एज द सस्पेंशन. सैंड को जब हम वाटर में मिक्स कर देते हैं तो कुछ पार्टिकल सेटल डाउन हो जाते हैं एंड कुछ पार्टिकल उस वाटर में डिस्ट्रीब्यूट रहते हैं, स्कैटर रहते हैं और दिखाई पड़ते हैं विद नेकेड आई. दैट टाइप ऑफ सॉल्यूशन इज नोन एज द सस्पेंशन. सॉल्यूशन इट मींस दैट सॉल्यूशन इज अ होमोजीनियस मिक्सचर एंड ऑलवेज फॉर्म ट्रांसपेरेंट कंपोजिशन विद ईच अदर एंड सीम्स लाइक एज द colorless substance. The classification of solution is depends on their combination. It is three types: solid solution, liquid solution, and gaseous solution. Solid solution in which solvent are the solid and solute may be solid, liquid, and gas. In liquid solution, solvent will be liquid and the solute may be solid, liquid, and gas. In gaseous solution, solvent are gas and solute may be solid, liquid, and gas. It means that there are nine types of the solution. It means that in single solution, it means a solid solution having the three types, liquid solution having three type solution, and gaseous solution also have three types of solution. In solution mein
जो दो कंपोनेंट यूज होते हैं, एक तो मिक्स किया जाता है और एक जिसमें मिक्स किया जाता है, दैट आर द सॉल्यूट एंड सॉल्वेंट। जो कंपोनेंट हम मिक्स करते हैं वो सॉल्यूट कहलाता है, और जो कंपोनेंट सारे पार्टिकल को कंटेन कर ले, एक तरह से डिजॉल्व कर ले, वो सॉल्वेंट कहलाता है। तो सॉल्यूट, सॉल्यूट द प्योर कंपोनेंट व्हिच डिजॉल्व इन एनी लिक्विड या सॉलिड और गैस हैविंग इन ग्रेटर अमाउंट, दैट इज सॉल्वेंट। सॉल्यूट विल बी लेसर देन सॉल्वेंट। द सॉल्वेंट द प्योर कंपाउंड इन विच द सॉल्यूट विल बी मिक्सड, इट मे बी सॉलिड लिक्विड और गैस। एग्जाम्पल में कह सकते हैं, जब हम साल्ट को वाटर में डिजॉल्व करते हैं तो सॉल्ट इज द सॉल्यूट एंड वाटर इज द सॉल्वेंट। दैट नाइन टाइप ऑफ द सॉल्यूशन इज एक्सप्लेन्ड ब्रीफली। टाइप ऑफ सॉल्यूशन, सॉलिड सॉल्यूशन इन विच सॉल्वेंट ऑलवेज विल बी सॉलिड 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 बट द सॉल्यूट विल बी चेंज। लाइक एज सॉलिड में गैस, तो सॉल्यूशन ऑफ द H2 गैस इन पैलेडियम। पैलेडियम एक मेटल होता है जिसमें H2 गैस एब्जॉर्ब होती है ऑन द सरफेस। तो जब छोटे छोटे पार्टिकल में इसको मेल्ट करके हाइड्रोजन गैस के साथ मिक्स कर दिया जाता है और उसके बाद फिर इसको कूल किया जाता है, तो वो हाइड्रोजन और पैलेडियम मेटल का मिक्सचर मेटल बन जाता है। सॉल्यूट लिक्विड होगा, सॉल्वेंट सॉलिड होगा। तो एमलगम ऑफ HG विद Na मेटल, HG इंडिकेटेड द मरकरी एंड Na इंडिकेटेड द सोडियम मेटल। सोडियम मेटल सॉफ्ट होता है, जब ये मरकरी के साथ मिक्सअप किया जाता है तो एमलगम टाइप का एक कंपोनेंट बना लेता है, जो गीला होता है, सॉफ्ट होता है, इसे हम एमलगम कहते हैं। सॉल्वेंट एज अ सॉलिड एंड सॉल्यूट एज अ सॉलिड, इट मीन्स दैट बोथ आर द सॉलिड दैट मिक्स विद ईच अदर, कॉपर मेटल विद गोल्ड। जब ये दोनों मिलाए जाते हैं तब ये एक एलॉय बना लेते हैं, जिसका हम डिफरेंट पार्ट बनाने में यूज करते हैं। जैसे हम देखते हैं मोटरसाइकिल का पहिया बना होता है, व्हील जो बनाई जाती है, बड़े बड़े कंपोनेंट बनाए जाते हैं, मैकेनिकल ऑपरेटर्स बनाए जाते हैं लॉय के, जिसमें टू आर मोर देन टू मेटल एक साथ मिक्सअप किए गए होते हैं। लिक्विड सॉल्यूशन इन विच द सॉल्वेंट ऑलवेज विल बी द लिक्विड एंड सॉल्यूट विल बी सॉलिड लिक्विड एंड गैस। लिक्विड एंड सॉलिड, एग्जाम्पल सॉल्ट और शुगर विद वाटर। लिक्विड प्लस लिक्विड, एल्कोहल और एसिड विद वाटर। लिक्विड प्लस गैस, O2 गैस डिजॉल्व इन वाटर, दैट आर ऑलरेडी फाइंड। इस प्रकार हम देखते हैं कि इसमें जो साल्ट और शुगर चीनी के साथ मिलाया जाता है तब भी ट्रांसपेरेंट सॉल्यूशन बनता है। एल्कोहल अथवा एसिड को हम एसिड के कॉम्बिनेशन को वाटर के साथ डिजॉल्व करते हैं तब भी ट्रांसपेरेंट, और ऑलरेडी वाटर में ऑक्सीजन गैस डिजॉल्व भी रहती है जो कि कलरलेस होता है। लास्ट हमारा गैसियस सॉल्यूशन है, इन विच द सॉल्वेंट ऑलवेज विल बी द गैस एंड द सॉल्यूट विल बी गैस लिक्विड एंड सॉलिड। तो गैस एंड गैस का एग्जांपल है मिक्सचर ऑफ द गैस, लाइक एज O2, N2, CO2, NO2, डिफरेंट टाइप ऑफ गैसेस दैट आर प्रेजेंट इन द एटमॉस्फियर मिक्स विद ईच अदर, दैट इज ऑल्सो नोन एज द एयर। गैस प्लस लिक्विड, क्लोरोफार्म मिक्स विद N2 गैस। क्लोरोफार्म ऑलरेडी जो है एवोपरेटिव, लिक्विड जो एवोपरेट हो करके N2 गैस के साथ मिक्सअप हो जाता है। तो क्लोरोफार्म लिक्विड
स्टेट में प्रेजेंट रहता है और N2 गैस एज अ सॉल्वेंट रहती है। गैस एंड सॉलिड, कैम्फर इवोपरेट एंड मिक्स विद N2 गैस। कैम्फर एक सॉलिड कंपाउंड है जो सब्लिमेट कंपाउंड है, धीरे धीरे वार्म अप होने पर एवोपरेट हो जाता है और नाइट्रोजन गैस में मिक्सअप हो जाता है। एवोपरेटिंग फार्म में भी उसके पार्टिकल सॉलिड स्टेट में ही रहते हैं, तो दैट इज द गैसियस सॉल्यूशन। थैंक यू, थैंक यू वेरी मच फॉर सीइंग दिस वीडियो।